मिलिए उत्तराखंड की वन पंचायतों से, जहां गांव वाले खुद अपने जंगल का कानून बनाते हैं। जी हाँ दोस्तों, उत्तराखंड में ये वन पंचायत का कॉन्सेप्ट अभी हाल फिलहाल का नहीं है, बल्कि अंग्रेजों द्वारा 1931 में वन पंचायत अधिनियम 1931 द्वारा लेके आया गया था। यही अधिनियम नींव बना वर्तमान में संचालित सभी वन पंचायतों की, और उत्तराखंड बन गया देश का एकमात्र ऐसा राज्य जहां वन पंचायतें संचालित की जाती हैं। आपका क्या सोचना है इस प्रकार की व्यवस्था के बारे में, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।